हाय गाइस, वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड ऑफ गणेश टॉक वर्ल्ड। तो गाइस, जैसा कि मैंने प्रॉमिस किया था, आज जर्मन शेफर्ड डे बना रहे हैं हम लोग। तो ये आज की 4th वीडियो है जर्मन शेफर्ड की। ये पपीज़ अवेलेबल हैं दिल्ली में, तो जो दिल्ली जा सकता है या दिल्ली में ही रहता है सिर्फ और सिर्फ वही ओनर से कांटेक्ट करे। मदर फादर दोनों की पिक्चर्स आपको इस वीडियो में आगे मिल जाएंगी। आप पपी की क्वालिटीज़ देख सकते हैं। आज पपी 30 डेज़ के हैं, एटलीस्ट 35 डेज़ का पपी लीजिएगा प्लीज़, ठीक है। ओनर का जो कॉन्टैक्ट नंबर है, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट नंबर, वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। बट प्लीज़ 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 डिलीवरी के लिए मत जाइएगा। डिलीवरी में ही सारे फ्रॉड, सारे स्कैम्स होते हैं। एंड अगर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सॉरी सोल्ड आउट लिखा हुआ दिखता है, इसका मतलब ये पपीज़ ऑलरेडी बिक चुके हैं। उसके बाद आपको ये पपीज़ नहीं मिल सकते, ठीक है। तो हाँ, पपी का जो प्राइस ओनर ने बोला है वो बोला है 12,000 पर मेल। बट मैं तो वही कहूँगा यार, जो हर वीडियो में कहता हूँ कि मेरा इसमें एक भी पैसा कमीशन है नहीं, तो मुझे घंटा फर्क पड़ता नहीं। अगर आपको जितना निगोशिएशन करवाना हो आप उतना निगोशिएशन करवाने का ट्राई करो। निगोशिएशन हो सकता होगा तो हो जाएगा, नहीं हो सकता होगा तो नहीं हो पाएगा। तो गाइज़, आपका तो टाइम नहीं वेस्ट करता हूँ, आप लोग वीडियो देख लीजिए। गाइस, आई होप आपने ये वीडियो देखी होगी और आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना भूलिएगा। अगर ऐसी और वीडियोस देखने हो चुके तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना भूलिएगा। मैं आपके लिए बहुत सारे प्यारे प्यारे वीडियोस लेके आता रहूँगा। गाइस, अगर आपके घर पे भी ऐसे पपीज़ हुए हैं जिनको आप मेरे चैनल पर डलवाना चाहते हैं, बिना किसी भी कमीशन, बिना किसी फीस, बिना किसी एक्स्ट्रा चार्ज के मैं अपने चैनल पर ये पपीज़ डालता हूँ। इसका एक भी रुपया आपको नहीं देना होगा। तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मेरे व्हाट्सएप नंबर पर। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 9140933298। गाइस, इसी के साथ एपिसोड खत्म करते हैं। देख लीजिएगा आपका फेवरेट चैनल गणेश टॉक वर्ल्ड।